फिर आपका स्वागत है। चलिए रुक करते एक और बड़ी खबर की तरफ। आपको बता दें कि बड़ी खबर मध्य प्रदेश में कई हिस्सों में बारिश हुई है। लगातार तीसरे दिन मौसम ने करवट ली है। भोपाल में तेज हवाओं के साथ बारिश के साथ ओले भी गिरे हैं। कई जगहों पर तेज हवा के चलते पेड़ गिरे हैं, जिसके चलते लंबा जाम देखने को भी मिला है। भोपाल में मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश हुई है। लगातार तीसरे दिन मौसम ने करवट ली है और भोपाल की बात करें तो भोपाल में तेज हवाओं के साथ बारिश के साथ ओले भी गिरे हैं। चलिए इसी पे और जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता विवेक सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। विवेक, मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश। बिल्कुल ही मैं बता दूं, पिछले 2 दिनों से लगातार भारी बारिश हो रही है। अभी राजधानी भोपाल में भी कल और परसों के दिन शाम को जैसे ही 4 से 4:30 बजते हैं और मौसम अचानक करवट बदलता है और तेज हवाओं के साथ बारिश शुरू हो जाती है। कल राजधानी भोपाल में भी ओले के साथ बारिश हुई थी। ऐसे ही बात करें तो कई जगह पेड़ भी गिरे थे। ऐसी अन्य जिलों में भी बारिशों की संभावना मौसम विभाग ने जताई है और कई जिलों में बारिश हुई भी है। वहीं येलो अलर्ट भी मौसम विभाग ने जारी किया है। जिन जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है, गुना, सागर, दमोह, इंदौर, उज्जैन, भोपाल, होशंगाबाद एवं शहडोल संभाग के जिलों में मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। ईरम, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया विवेक पूरी जानकारी के लिए। तो मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश हुई है। लगातार तीसरे दिन मौसम ने करवट ली है और भोपाल की बात करें तो भोपाल में तेज हवाओं के साथ बारिश के साथ ओले भी गिरे हैं और कई जिलों में येलो अलर्ट भी जारी किया गया है।